इधर जैसे ही मैं एंटर हो रहा था तो मुझे ज़्यादातर जो इस साइड पे लोग नज़र आए वो थे मौलवी हजरात। जब मैं इनसे मुखातिब हुआ और उनसे पूछा कि आप कौन हैं, कहाँ जा रहे हैं और किस जमात वाले हैं। ये जो आप देख रहे हैं ये सारे मौलवी हैं और ये किसी इज्तिमा के लिए जा रहे हैं पंजाब। जब मैंने इनसे पूछा कि आप किस जमात से हैं और कहाँ जा रहे हैं तो इन्होंने बताया कि हम डॉक्टर इसरार की जमात वाले हैं और उधर जा रहे हैं बहावलपुर साइड, वहाँ कोई हमारा इज्तिमा है। तो मैंने इनसे पूछा कि भाई अभी तो एक इज्तिमा ख़त्म हुआ है जो रायवंड में होता है। तो इन्होंने कहा कि वो मौलाना तारिक जमील का होता है और ये मौलाना इसरार का है, मतलब कोई सियासी अलग ग्रुप है इनका। तो यहाँ पे ज़्यादा जो है इस ट्रैक पे जो अक्सरियत आज है वो है मौलवियों की। और आप देख सकते हैं कि क्या डेवलपमेंट हैं, क्या सहूलतें हैं यहाँ पे। ये जो ट्रैक बना हुआ है, आज जिस ट्रेन के लिए हम आए हैं वो है खैबर मेल और ये मेरे ख्याल से रहमान बाबा ट्रेन है जो अभी आई है इस ट्रैक पे। आज हम आए हैं कराची रेलवे स्टेशन पे और यहाँ पे बेसिकली जो मेन ट्रैक है वो जहाँ हम खड़े हैं उससे राइट साइड पे है। जो ज़्यादातर ट्रेन्स आती हैं वो उस ट्रैक पे आती हैं। इस वजह से जो ये एरिया है यहाँ पे कोई ऐसी सहूलत मैसर नहीं है और जो थोड़ी बहुत हैं वो आप देख सकते हैं, क्योंकि इस साइड से कुछ ही ट्रेनें आती हैं, जैसा कि 2 या 3। इसलिए यहाँ पे ये हालात हैं कि यहाँ पे प्रॉपर लाइट भी नहीं है और ऐसा कोई ख़ास बैठने की टेबल वगैरह या वो जो सिस्टम होता है वो भी यहाँ पे नहीं है। और ऐसा कहें कि खुला मैदान है जहाँ पे लोग बैठे हुए हैं और ऐसा लग रहा है कि ये कोई आम सा छोटा शहर है। बट मैं आपको बताता चलूँ कि ये कोई छोटा शहर नहीं, ये कराची है, पाकिस्तान का सबसे बड़ा और दुनिया के बड़े शहरों में से एक बड़ा शहर कराची।